अब कोई मार्वल का फैन हो या डीसी का, स्पाइडरमैन तो हर किसी का फेवरेट है। और हो भी क्यों ना, अपने वेब शूटर्स की मदद से बिल्डिंगों से झूलता हुआ एक सुपर हीरो आखिर किसे पसंद नहीं आएगा। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि स्पाइडरमैन के वेब शूटर्स मिस फायर क्यों नहीं करते जब वो गुंडों को मारने के लिए पंच बनाता है, और वो भी तब जब उन्हें एक्टिवेट करने का बटन स्पाइडरमैन की हथेली में लगा हुआ है। तो इसका आंसर हमें मार्वल कॉमिक्स में मिलता है, जहां हमें बताया गया है कि स्पाइडरमैन के वेब शूटर्स का बटन स्टेनलेस स्टील का बना होता है, जिसे एक्टिवेट करने के लिए उस पर 65 पाउंड या कहें ऑलमोस्ट 30 किलो का वजन डालना पड़ता है। लेकिन अब तुम में से कई लोग बोलेंगे कि स्पाइडरमैन कई बार ऐसी चीजों को रोक चुका है जिनका वजन 30 किलो से ज्यादा है। तो हाँ, तुम्हारी बात बिल्कुल सही है, लेकिन स्पाइडी के पास इसके लिए भी एक सेफ्टी मैकेनिज्म है। वेब शूटर्स सिर्फ तभी एक्टिवेट होते हैं जब स्पाइडरमैन 30 किलो के प्रेशर के साथ अपनी दूसरी और तीसरी उंगली से उनके बटन को डबल टैप करता है। अब जरा सोच कर देखो, हमारा फ्रेंडली नेबरहुड कितना पावरफुल है, और इसीलिए मार्वल यूनिवर्स में ऐसे बहुत ही कम कैरेक्टर्स है जो स्पाइडरमैन के वेब शूटर्स को प्रॉपर्ली यूज कर सकते हैं। अब आप मुझे कमेंट्स में बताइए कि ऐसे कौन कौन से सुपर हीरोज है जो स्पाइडरमैन के वेब शूटर्स को यूज कर सकते हैं।